किसी समय की बात है, एक बड़े जंगल में शेर और चूहा रहते थे। एक दिन शेर सो रहा था और उसके पास एक छोटा सा चूहा खेलते हुए दौड़ता हुआ आया। शेर ने उसे देख लिया और गुस्से में आकर चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने डरते हुए शेर से जीवन की भीख मांगी और उसे वचन दिया कि अगर कभी शेर को कोई परेशानी होगी तो वो उसकी मदद करेगा। शेर ने चूहे को छोड़ दिया और उसकी बात पर विश्वास किया। कुछ समय बाद शेर शिकारी के जाल में फंस गया और वो बहुत परेशान हो गया। तभी चूहा आया और अपनी छोटी सी दांतों से शेर के जाल को कुतर दिया, जिससे शेर आजाद हो गया। इसके बाद शेर और चूहे के बीच गहरी दोस्ती हो गई। दोनों ने समझ लिया कि आकार से कोई फर्क नहीं पड़ता, सच्ची दोस्ती का कोई आकार नहीं होता।